ओम श्री साई राम। हमारा कोरोना पॉजिटिव टेस्ट हुआ, पॉजिटिव आया। उसके पहले हमारी माता जी जुलाई 15 तारीख को वही ठंडे खांसी कफ से और फीवर से इतना जो तबीयत खराब हो गया वो गुजर गए। और उसके बाद हम जो टेस्ट किए, मेरे पिताजी और भैया में वो टेस्ट किया, पॉजिटिव आए और तीनों को वो बुखार ठंडा खांसी भी हो गया, शुरू हो गया। तो वो उन लोगों का टेम्परेचर घट गया, लेकिन खांसी था। और मेरे का टेम्परेचर पूरा 20 तारीख को 101.9 हो गया। और इसके बाद क्या हुआ, वो जो डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी के बारे में हमारा संगठन का दोनों भाई हमको उनके बारे में समझाए और उनका जो NIC फॉर्म है उसको भी फिलअप कर लिया। नेटवर्क प्रॉब्लम में गांव में था, वो उन लोगों ने फॉर्म फिलअप कर दिया। और उसके बाद वो जो डॉक्टर सोमनाथ दास सर और प्रतीक सर दोनों हमारा पीछे अपॉइंट हो गए बिना स्वार्थ के। वो एक डाइट प्लान हमारा तीनों का डाइट प्लान अलग आया। उन लोगों का खांसी था, मेरे बुखार था, तो मेरा डाइट प्लान अलग था, उन लोगों का डाइट प्लान अलग था। उनके लिए वो प्रतीक सर, मेरे पिताजी भैया के लिए प्रतीक सर अपॉइंट हो गए और मेरे के लिए सोमनाथ दास सर अपॉइंट हो गए। और उसके बाद हमारे पीछे इतने लग गए, जो रात भर वो जागते रहे, हमारे पीछे हमारा हालचाल पूछते रहे। रात को 2:30 बजे मेरा टेम्परेचर पूरा 101.9 हो गया था। और उसके बाद वो एक थेरापी का प्लान, वो जो आइस का थेरापी का प्लान बताया, तो आइस को लेकर वो 3 टॉवल लिए थे। एक टॉवल माथे पे और 2 टॉवल पैर में, जैसे सॉक्स जैसे पहनते हैं, उसको आइस डालकर पूरा थेरापी का वो सॉक्स जैसे लपेट लिए। और उसके बाद पैर के नीचे एक फैन भी लगाने के लिए बोले। और उसके बाद हमारा टेम्परेचर घटते घटते 99 आ गया। और 2:30 बजे रात को वो डॉक्टर बोले, प्रतीक सर भी बोले, साइनाथ सर भी बोले, एक काम करो, टेम्परेचर तो डाउन हो गया और अभी कम हो जाएगा, वो जो आइस वाइस निकाल दो और फैन भी बंद कर दो। और रात को भोर 4 o'clock को मेरा टेम्परेचर कम हो गया, मुझे अच्छा लगा। और उसके बाद जो खांसी भी था उसके लिए वो हल्दी कच्चा हल्दी को जो जैसे थंब के जैसे साइज रोज खाने के बाद, टिफ़िन के पहले और डिनर के पहले और लंच के पहले खाने के लिए बोले थे, वो भी कम हो गया। और जो डाइट प्लान तो बहुत अच्छा है, वो नारियल पानी जितना वज़न है उसके हिसाब से 10 किलो के लिए 1 ग्लास का नारियल पानी, जैसे कि हमारा मेरा वेट था 8 किलो, उसके लिए 8 ग्लास नारियल पानी। और जो आपका फ्रूट जूस 8 ग्लास पिया था। और उसके बाद सलाद जैसे कि आपका कुकम्बर और टमाटो, गाजर और मूला, इसे बीट भी लेकर सलाद बनाया गया था, वो सलाद खाए। और उसके बाद हम पूरा अब सुस्त हैं। मेरे देशवासियों की भी आपको विनती है, ये जो डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी जो बताते हैं वो सही है, हम उसका ज्वलंत प्रमाण है, हम पूरा अच्छा हो गए। मेरा भाइयों बहनों को विनती है, आप भी फॉलो करो और सुस्त हो जाओ बिना मेडिसिन के। जय साईं।